क्या आपके कानों का कनेक्शन आपकी खांसी से हो सकता है? सुनने में अजीब लगता है ना? लेकिन ये एक हैरान कर देने वाली सच्चाई है। आपको जानकर हैरानी होगी कि अगर कुछ लोग अपने कान में कोई चीज डालें तो उन्हें खांसी आ सकती है। और यह सिर्फ किसी जादू की बात नहीं है। इसे अर्नोल्ड्स ईयर कॉफ रिफ्लेक्स कहते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि हमारे कान और गले का नर्व सिस्टम एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। लेकिन मजेदार बात यह है कि यह सभी के साथ नहीं होता। केवल 2 से 3% लोगों को यह अनोखा रिफ्लेक्स होता है। और हाँ, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें दोनों कान में ऐसा करने से खांसी आती है। सोचिए, अगर आपके कान में कुछ डालने से खांसी आ जाए तो क्या यह सुपर पावर है या परेशानी? क्या आपको भी ऐसा महसूस हुआ है? नीचे कमेंट में बताएं।